अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद दूसरे दे पे यूट्यूब चैनल सराइकी मुंडा आप वेंदे पे अज अस घर बक्कर अखियां इग्नोर कर नींद रही होती हाले ना तो अज का लोग बड़ा मजेदार थी होना। अज की वीडियो शुरू करने पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। अज की मजेदार वीडियो करेंगे स्टार्ट। अस इस टाइम पहुंचे खड़े पिंडी के स्टेशन के उत्ते। जुलते अंदर तो अंदर तो माहौल लिखे हूँ तो सफर खड़े रहें तस्वीरें तस्वीरें छिकियाँ से समझा करो ना थंबनेल छिल बनावना होंगे बात बाबा हाले ना गिनते अस हाँ अंदर वह तो अंदर तो व्यू लिखे सारा। ये वो ट्रेन खड़ी है सारी उस साइड से उसी ना अस नहीं मैंने हाले कोई टिकटा चेक करें सारा वो भुगता के मैं इनका क्या मतलब है। मैं असली में दिखी हुआ था मैं पता कोई नहीं ये मैं कहते मुझे सुनिए तो मैं आपा ले आप आते कि ममा को आदन से आपा आते नहीं मैं सराइकी ला पता नहीं क्या शिकायत के बोलन तो हाले सारी टिकट कोई यहीं वापस करनी सारी 5 टिकटा तो अस हूँ 4 बंदे वेंदे पे एक सारा टुर गया गड्डी बई थी गया अपनी लोकल यानी कि अपनी गड्डी थी गया मैं वड़ना तलुए सामने ने ट्रेन हाल आई कौन अस वेला ला वड़े क्योंकि अस देर थी गई तो बात ना आए छोटी बने पैसे भरी खड़े टिकटा से एडवांस ही हाँ ना एडवांस ना होने तो बात अपन आराम से आते हाँ ट्रेन खड़ी तो है मगर हाले टाइम को नहीं थी ये थी मैं वीडियो बढ़ा के ना तो कुत्ते खड़ के ना व्यू दिखाना बड़ा मजा व्यू आना पे। रावलपिंडी वाला रेलवे स्टेशन ही ते अस जो बनना ना सामने ट्रेन या तो ये ट्रेन है तो या बड़ी ट्रेन आती थे जाते क्योंकि टाइम हाले पिए थी ये व्यूअर वाले में दसा नहीं पे मैं क्यों वह पैसा वेंदे पे मिलाद थे ना 11 रबी वाले थे कल 12 रबी वाले थे मिलाद करने पे ना अपने घर उत्थे वीडियो तो ना शेयर करे सो वीडियो ना यानी कि चैनल जरूर सब्सक्राइब करे ताकि सारी वीडियो ना थोड़ी तक पहुँच सकें। वीडियो बहुत मदद थी होने मैं वह तो VIP माहौल पिया था तो सारा देहाती माहौल जो दिखा था छुट्टियाँ टोटल 8 ही वे दिखाए हर जो भी उसी मतलब VIP दिखा था वीडियो। या थोड़ा हाले तो पिटा वधे इन्होंने बदामी वो टिकट विजने ध्यान तो बंदे मतलब लगते ना ट्रेन ही खड़ी है सारी नीवे सारी उत्ते खड़ी है ये बार टूरे बदिया असा करें बाहर तो बुकिंग सारी कराएंगे अस उन्होंने बाहर तो बाहर बुकिंग नहीं की उन्हें सब सीटा ही देते हूँ बदे भाई गली टुरते फिरते सीटा इन सीटा रू नहीं होता नींदर खाते यो व्यू चेक करो। हमें तो मोबाइल हटा गया सफ़र की चास पड़ी आँधी ठकड़ा गिरा
گڈی تے لینا بھائی موٹر سائیکل رپڑے بیٹھے ہیں بس سارا حساب کتاب نہ بڑے دور دور تھے وہ کیمرے نہیں دے میں مٹی سارے نا کپڑے سارے مٹی دور ہیں مزہ بڑا ہے تے تھاکی بہوں گئے تقریباً 10-11 گھنٹے لگ گئے اصل لگے 9 گھنٹے لگتے نا 9 زیادہ ٹائم لگے